मेडजेल प्लस सिरप, तो इस सिरप के अंदर डाइड एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और सिमेथिकोन इस तरीके की चीजें दी होंगी। इस सिरप का इस्तेमाल गैस, एसिडिटी और हार्टबर्न से जुड़ी समस्या के लिए करते हैं। 170 ml जो सिरप है उसकी मार्केट रेट 104 रुपए होगी। इस सिरप का यानी जो इस्तेमाल है duodenal अल्सर और गैस्ट्रिक अल्सर में और गैस्ट्रो-esophageal रिफ्लक्स डिसीज में हम इस सिरप को इस्तेमाल करते हैं। यानी इस तरीके का विकार जो खाना खाने के बाद आपको गैस, पेट में बदहजमी, सीने में जलन की स्थिति है या फिर पेट में यानी छोटी आंत, बड़ी आंत यानी अल्सर है, तो उस कंडीशन में हम इस सिरप को इस्तेमाल करते हैं। ब्रांड की बात करें तो मेडले जो कंपनी है इस सिरप को बनाती है, अच्छी सिरप है। अगली जो सिरप है कफमेट DX सिरप, तो इस सिरप के अंदर क्लोरफेनिरामाइन मैलेट 4 mg के रूप में और डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड इसमें 10 mg के रूप में दिया हुआ है। 135 रुपए में आपको ये सिरप मिल जाएगी। ब्रांड की बात करें तो डॉक्टर मेरोपेन जो कंपनी है इस सिरप को बनाती है। इस सिरप का जो इस्तेमाल है यानी कफमेट DX सिरप का इस्तेमाल सर्दी, जुकाम, खांसी, कफ और पराजक ज्वर इन सभी स्थिति में हम इस सिरप को इस्तेमाल करते हैं। साइड इफेक्ट की बात करें तो साइड इफेक्ट उसी कंडीशन में होंगे जब आप यानी डोज ज्यादा ले रहे हैं या फिर कम उम्र के बच्चों को इस तरीके की दवा ज्यादा डोज के तौर पर दे रहे हैं, उसी कंडीशन में साइड इफेक्ट हो सकते हैं। या फिर आपकी बॉडी सेंसिटिव है या फिर दूसरी दवाएं चल रही हैं और साथ में आपने गैप नहीं दिया है, तभी साइड इफेक्ट हो सकते हैं, अन्यथा नहीं होंगे। या फिर आपको किडनी, लिवर, हार्ट से जुड़ी किसी भी तरीके की अन्य डिसीज है तो छोटे मोटे साइड इफेक्ट इस सिरप के द्वारा हो सकते हैं, वैसे नहीं होंगे। तो बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।